हेलो दोस्तों, ये हैं सोनी के स्पीकर XXXV6941। ये मैंने अमेज़ॉन से ऑर्डर किए थे। इसका बॉक्स कुछ इस तरह है। ये कई दिन पहले आ गया था। अभी इसका बॉक्स फटा हुआ था तो मैंने अभी इस पे टेप लगा दिया है। इसका वीडियो मैं कई दिन बाद बना रहा हूँ। ये है 4 वे स्पीकर, सॉरी। इसके साथ में ये केबल आती है दोनों स्पीकर की। ये स्पीकर की केबल काफ़ी लंबी है, म्यूजिक सिस्टम से और आपकी बैग तक चली जाएगी, जहाँ पे लगते हैं डिग्गी में, पार्सल ट्रे तक पहुँच जाती है। अभी मैंने स्पीकर को निकाल लिया है बॉक्स से बाहर, एक हाथ से नहीं निकल रहा था। इसके साथ में ये वारंटी कार्ड आता है ओरिजिनल सोनी का। इस पर सीरियल नंबर लिखा आता है, मेड बाय सोनी, मेड फॉर बाय वियतनाम। ये स्पीकर है। ये कुछ बॉक्स इस तरह आता है इनका। अभी मैं इनको निकालता हूँ धीरे धीरे। काफ़ी टाइट पैकिंग है। ये है ओवरऑल लुक, यू कैन सी। स्पीकर बहुत हैवी है और आई होप इनकी साउंड क्वालिटी बहुत अच्छी है। मैं इनका वीडियो बनाऊंगा साउंड क्वालिटी चेक करके आप लोगों के लिए। इसकी ग्रिल है, ग्रिल भी काफ़ी हैवी है और ये स्पीकर की क्वालिटी देखने में बहुत अच्छी लग रही है। और ये मैंने इसको बाय किया था अमेज़ॉन से। इसका नॉर्मली प्राइस रहता है 5,500 के समथिंग, लेकिन अभी मैंने सेल में ख़रीदा था। अभी सेल चल रही है दीपावली की। मैंने इसके बाय किया था 4,200 का, 4200 रुपये का। इसकी नॉर्मल प्राइस बहुत रहती है। इसकी कॉन बहुत हैवी है, एक ट्विटर है, एक मिड है। इसका देखो कॉन, देखो बहुत हैवी है। क्वालिटी तो बहुत अच्छी लग रही है। अभी इसको पता चलेगा जब इसको यूज़ करूँगा, मैं फिटिंग करूँगा कार में। तो इसकी मैग्नेट भी बहुत हैवी है। देखो इसका मॉडल है सोनी 4 वे 650 वाट 4 वे स्पीकर है। RMS पावर 100 वाट, पीक पावर है 650 वाट, रेटेड पावर RMS 90 वाट। ये है 4, क्या लिखा है, मेड बाय इन वियतनाम। ये ओरिजिनल स्पीकर है। इसकी मैग्नेट भी बहुत है, देखो हाथ में आ रही है पूरे में। इसका वेट होगा 1 किलो से ज़्यादा है। वेट करूँगा, इसको चेक करूँगा। दिखने में बहुत प्रीमियम लगते हैं स्पीकर, एज यू कैन सी, और भारी भी है काफ़ी। आई होप इनकी साउंड क्वालिटी भी बेस्ट आए। साउंड क्वालिटी भी मैं इनकी चेक कराऊंगा आपको। इसका सीरियल नंबर है ये। बहुत अच्छा है। ग्रिल भी काफ़ी हैवी है। अब मैं इनको पार्सल ट्रे में फिट करूंगा अपनी Alto 800 में। ग्रिल लगाने के बाद कुछ इस तरह से दिखते हैं स्पीकर। ओवरऑल पैकिंग वेरी नाइस।